लायन कंपनी का LI250B आएगा। स्पीड कंपनी का मोटर आएगा, फ्लेंच लॉक मोटर है। ये LI250F मॉडल है, इसमें आपका 3 HP का मोटर आएगा। और इस IMAX कंपनी का है फ्लेंजर पंप, इसमें भी स्पीड कंपनी का 2 HP का मोटर आएगा। और ये है क्रम्पटन का LI250B, 3 HP का मोटर आएगा, हाई प्रेशर वाशर कार वाशर। इसी में मेरे पे एगो आया है लॉक वाला सिस्टम, जिसमें विद ऑटो कट सेटअप आएगा। कार वॉशिंग मशीन, ये देखिए मेरे पे सब कंपनी लायन का कार वॉशर हर मॉडल का मेरे पे उपलब्ध है। जितना मॉडल चाहिए सब मॉडल मिल जाएगा।